हुआवी ने 16 अक्टूबर को जब मेट 20 प्रो लंदन में लॉन्च किया था, उन्हें स्मार्टफोन फोटोग्राफी में एक नया स्टैंडर्ड कायम कर दिया और आज हुआवी ने मेट 20 प्रो भारत में भी लॉन्च कर दिया है। तो देखते हैं वीडियो जिसमें हम आपको दिखाएंगे अनबॉक्सिंग वीडियो और साथ ही साथ इस डिवाइस का फर्स्ट इंप्रेशन। हमारे लेटेस्ट वीडियोस देखने के लिए प्रेस करें बेल आइकन। तो शुरुआत करते हैं अनबॉक्सिंग वीडियो के साथ। इस डिवाइस में आपको स्टैंडर्ड मैनुअल मिल रहे हैं, सिम इजेक्टर टूल मिल रहा है और साथ ही आपको मिल रहा है टाइप सी केबल। उसके अलावा आपको मिल रहा है ईयरफोन जिसके आगे टाइप सी जैक है। तो आपको मिल रहा है 3.5 mm टू टाइप सी कन्वर्टर। उसके अलावा इसमें फास्ट चार्जिंग अडेप्टर भी है। तो अब स्टार्ट करते हैं इस डिवाइस का फर्स्ट इंप्रेशन और सबसे पहले बात करते हैं डिवाइस के डिज़ाइन की। हुआवी ने मेट 20 प्रो में कर्व्ड ग्लास दिया है, आगे भी और पीछे भी। और जब आप पहली बार ये डिवाइस देखेंगे आपको S9 जैसा लगेगा, लेकिन जैसे ही आप डिस्प्ले को पावर ऑन करेंगे तो चेंज हो जाएगा, क्योंकि S9 में नॉच नहीं था और इस डिवाइस में नॉच है। ये डिवाइस मार्केट में उपलब्ध होगा ब्लैक कलर में, एमरल्ड ग्रीन में, मिडनाइट ब्लू में और ग्रेडियंट फिनिश पिंक गोल्ड के वेरिएंट में। इसमें से जो एमरल्ड ग्रीन है और जो पिंक गोल्ड कलर का कलर है, उसमें कंपनी का दावा है कि हमने जो इसमें फिनिश दी है वो है हाइपर ऑप्टिकल पैटर्न। उसका कंपनी का दावा ये भी है साथ में कि ये ग्रिप करने में आसान है और इसमें फिंगरप्रिंट्स नहीं छपेंगे। हमारे यूसेज में हमें लगा कि ये जितने भी ग्लास बॉडी फ़ोन्स हमने ऑफ लेट यूज़ किए हैं उसके कंपैरिजन में थोड़ा कम स्लिपरी है, लेकिन थोड़ा स्लिपरी है ये। और उसके अलावा फिंगरप्रिंट्स थोड़े बहुत इसमें भी अभी भी लगते हैं। इस फ़ोन में राइट पैनल की ओर आपको मिलता है पावर बटन और साथ ही साथ मिलता है आपको वॉल्यूम रॉकर। और जो सिम ट्रे है वो आपको बॉटम पैनल में मिलेगी और इसमें कंपनी ने एक प्रोप्राइटरी सिम स्लॉट यूज़ किया है, यानी कि कंपनी का अपना सिम स्लॉट यूज़ किया है, जिसमें आप आगे की साइड पे सिम लगा सकते हैं और बैक साइड पे जो सिम ट्रे है या तो उसमें आप एक नैनो सिम लगा सकते हैं या माइक्रो SD कार्ड लगा सकते हैं। इस फ़ोन के बैक पैनल में आपको 3 कैमरा सेटअप दिखेगा, साथ में LED फ्लैश लाइट दिखेगी और इसके जो कैमरा हैं वो लाइका के हैं। और ये भी बता दें कि आपको टॉप पैनल में इसमें आपको IR ब्लास्टर मिलेगा, यानी कि आप IR ब्लास्टर यूज़ करके इस फ़ोन को रिमोट कंट्रोल की तरह यूज़ कर सकते हैं, ताकि आपके घर में जो बाकी डिवाइसेस हैं जो रिमोट कंट्रोल से चलते हैं वो आप अपने मोबाइल फ़ोन से भी कंट्रोल कर सकते हैं। और इस फ़ोन में डिस्प्ले में आप जैसे देखेंगे सामने की तरफ नॉच है और थोड़ा सा बड़ा नॉच है। उसका कारण जो है वो ये है कि इसमें एक तो एयरपीस दिया गया है, माइक, उसके अलावा फ्रंट कैमरा दिया गया है, उसके अलावा सेंसर्स दिए गए हैं जो 3D फेस रिकॉग्निशन में मदद करते हैं। अब बात करते हैं मेट 20 प्रो की डिस्प्ले की। इसमें 6.39 इंच OLED डिस्प्ले है विद Quad HD+ रेजोल्यूशन और इसका आस्पेक्ट रेशो है 19.5:9। और इसमें जो डिस्प्ले है काफ़ी वाइब्रेंट नज़र आ रहा है, कलर्स काफ़ी ब्राइट एंड वार्म नज़र आ रहे हैं। और उसके अलावा अगर आप ब्राइट सनलाइट में अगर डिस्प्ले को देखेंगे आपको पढ़ने में कोई कठिनाई नहीं आएगी, काफ़ी क्रिस्प कंटेंट दिखेंगे आपको। और उसके अलावा इसमें मूवीज़ देखने में काफ़ी मज़ा आएगा आपको, क्योंकि एकदम रियल लाइफ कलर्स नजर आएंगे उसमें। अब बात करते हैं इस फ़ोन के दिल के बारे में, यानी कि प्रोसेसर के बारे में। मेट 20 प्रो को पावर कर रहा है हुआवी का लेटेस्ट किरिन 980 SoC, जो फैब्रिकेट किया गया है 7 नैनोमीटर प्रोसेस के साथ। दुनिया में 2 ही कंपनी है जो 7 नैनोमीटर चिपसेट प्रोवाइड कर रही हैं, एक है एप्पल और दूसरा है हुआवी। और माना जाता है कि ये जो चिपसेट है ये काफ़ी फास्ट है और आपके कोई भी टास्क हो, यानी कि ग्राफिक इंटेंसिव गेम हो या फिर रेगुलर काम जो भी आप करना चाहते हैं फ़ोन पे, उसमें आपको कोई कठिनाई नज़र नहीं आएगी। कंपनी का ये भी दावा है कि किरिन 980 जो चिपसेट है वो 20% आपकी परफॉर्मेंस इंप्रूव करता है 10 नैनोमीटर वाले चिपसेट के कंपैरिजन में, और साथ ही साथ 40% एफिशिएंसी देता है आपको। और साथ ही साथ बैटरी मैनेजमेंट में भी काफ़ी हद तक सुधार करता है। इस फ़ोन में 6 GB रैम है और साथ ही साथ इसमें 128 GB इंटरनल मेमोरी है। EMU 9 की वजह से इस वाले फ़ोन में आपको काफ़ी सारे इंटरेस्टिंग जेस्चर्स मिलते हैं जो आपको नेविगेशन में हेल्प करते हैं। और उसके अलावा इस फ़ोन में अगर आप चाहें तो नॉच बंद कर सकते हैं अगर आपको नॉच पसंद नहीं है फ़ोन में।
UI की ओर बात करते हैं। इस फ़ोन में एक सिंपल मोड भी है जिसमें आपके जो ऐप्स हैं, एकदम मिनिमम ऐप्स आपके होम स्क्रीन पे दिख जाते हैं। आपको वो नोकिया के पुराने फ़ोन्स की याद ताज़ा हो जाएगी अगर आप ये वाला सिंपल मोड एक्टिव कर दे फ़ोन में। बेसिकली इसमें आपको कॉलिंग, मैसेजिंग, कैमरा, कॉन्टैक्ट, म्यूज़िक, ये सभी ऐप आपको दिखेंगे होम स्क्रीन पे। नेविगेशन की बात करें, इस फ़ोन में आप 3 टाइप के नेविगेशन सेट कर सकते हैं, या तो जेस्चर बेस्ड, या फिर 3 की नेविगेशन, और या फिर नेविगेशन डॉक। जेस्चर बेस्ड होता है कि आपको नीचे से स्वाइप करेंगे तो होम स्क्रीन पे चले जाएंगे, राइट लेफ्ट करना है तो राइट और लेफ्ट से स्वाइप करना है। 3 नेविगेशन तो आपने अपने सब स्टैंडर्ड फ़ोन्स में देखा ही होगा कि होम बटन, रिटर्न की और मल्टीटास्किंग विंडो। और डॉक जो नेविगेशन है उसमें आप एक बीच में एक सर्कल टाइप का आ जाएगा, आप उसको डिफरेंट प्रेस करके, होल्ड करके डिफरेंट, या उसको राइट एंड लेफ्ट मूव करके डिफरेंट चीज़ें कर सकते हैं। जैसे कि अगर आप उसको जो डॉक है, जो राउंड सर्कल जैसा होगा, उसको आप राइट ले जाएंगे तो आप राइट साइड जा सकते हैं, बैक स्क्रीन कर सकते हैं, या अगर लॉन्ग प्रेस कर देंगे तो आप होम स्क्रीन पे आ जाएंगे। फ़ोन में कंपनी ने AI का काफ़ी इस्तेमाल किया है। AI आपका कैमरा में यूज़ हो रहा है, बैटरी मैनेजमेंट में यूज़ हो रहा है, और उसके अलावा आप अगर कैमरा को पॉइंट करें किसी ऑब्जेक्ट की तरफ तो उसको रिकॉग्नाइज़ करके वो आपको बता भी सकता है ये चीज़ क्या है, और आप उसको ख़रीद भी सकते हैं। ये फीचर थोड़ा टाइम पहले ऑनर प्ले में भी ये फीचर आपने देखा होगा। तो इसमें काफ़ी हेवी यूसेज ऑफ AI है। उसके अलावा ये वाला फ़ोन है वो IP68 रेटेड है, यानी कि ये डस्ट और वाटर रेजिस्टेंट है। ये फ़ोन वायरलेस चार्जिंग भी सपोर्ट करता है, और साथ ही साथ एक नया फीचर्स जो ये सपोर्ट करता है, रिवर्स वायरलेस चार्जिंग। यानी कि अगर दूसरा फ़ोन भी वायरलेसली चार्ज होने की कैपेबिलिटी रखता है तो वो वाला फ़ोन आप इसके ऊपर रख सकते हैं Mate 20 के बैक पे, तो वो चार्जिंग हो जाएगा। अब बात करते हैं इस फ़ोन के कैमरा की। फ्रंट कैमरा की बात करें तो फ्रंट में है इसमें 24 मेगापिक्सल का कैमरा, और रेयर में जो 3 कैमरा हैं वो है 40 मेगापिक्सल कैमरा जो है स्टैंडर्ड, उसके अलावा 20 मेगापिक्सल अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस है, उसके अलावा 8 मेगापिक्सल टेलीफोटो लेंस है। जो तीनों रेयर कैमरा हैं वो जर्मन कंपनी लाइका ने बनाए गए हैं। और जैसे कि हमने पहले ही बताया था कि इसमें AI का काफ़ी यूज़ किया गया है, तो AI इसमें यूज़ किया गया है पेंटिंग फोटोग्राफी करने के लिए, अगर आप कैमरा ऐप में हैं, इमेज स्टेबलाइजेशन के लिए किया गया है, सिनेमेटोग्राफी के लिए किया गया है, और उसके अलावा आप AI का इसमें यूज़ किया गया है सीन डिटेक्शन में। जो कुछ फोटोग्राफ्स हमने थोड़े टाइम के लिए ये डिवाइस जब यूज़ किया था, फोटोग्राफ्स काफ़ी वाइब्रेंट आए, काफ़ी अच्छे आए, हमें इसके पोर्ट्रेट शॉट भी काफ़ी अच्छे लगे। हमने नाइट शॉट अभी तक इसका ट्राई नहीं किया है, लेकिन नाइट हमें उम्मीद करते हैं कि इसके नाइट शॉट अच्छे लगेंगे, क्योंकि कैमरा में हमेशा से हुआवी का दबदबा काफ़ी स्ट्रॉन्ग रहा है। अब बात करते हैं बैटरी की। इस फ़ोन में 4200 mAh की बैटरी है, और इसमें आप फ़ोन को 2 तरीके से चार्ज कर सकते हैं, या तो वायरलेस चार्जिंग कर सकते हैं या पावर अडाप्टर के थ्रू। अगर जो पावर अडाप्टर है वो 40 वाट का सुपर चार्जर है, और यानी कि इसमें चार्जिंग स्पीड काफ़ी फास्ट होगी, और जो वायरलेस है वो है 15 वाट का वायरलेस चार्जिंग। सिक्योरिटी के मामले में पिन लॉक के अलावा आप इस फ़ोन पे इन फिंगरप्रिंट स्कैनर भी है जो इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट है, जो और साथ ही साथ इसमें फेस अनलॉक फीचर भी है। हमने जो इनिशियल टेस्टिंग की थी उसमें हमें दोनों ही फास्ट नज़र आया, फिंगरप्रिंट भी काफ़ी फास्ट नज़र आया हमें, और साथ ही साथ फेस अनलॉक फीचर भी हमें काफ़ी अच्छा लगा, और इवन लो लाइट में भी फेस अनलॉक अच्छे से हो रहा था। तो अब बारी आती है फर्स्ट इंप्रेशन की। जब हम ये फ़ोन का अनबॉक्सिंग कर रहे थे और फर्स्ट इंप्रेशन आपके लिए रिकॉर्ड कर रहे थे, तब तक हमें इस डिवाइस का प्राइस नहीं मालूम है, लेकिन उम्मीद की जाती है इसका प्राइस अच्छा खासा रहेगा, क्योंकि अगर इंटरनेशनल प्राइसिंग की बात करेंगे तो ये लॉन्च हुआ था लगभग 1000 यूरो में, वो ट्रांसलेट होकर आता ऑलमोस्ट 90,000 रुपये का। Mate 20 Pro सही मायनों में एक कंप्लीट फ्लैगशिप फ़ोन लगता है, अगर आप डिस्प्ले की बात करिए, बैटरी की बात करिए, कैमरा की बात करिए, लेकिन ये कितना ग्राउंड टेस्टिंग में जब आप इसको रेगुलर ड्राइवर की तरह यूज़ करते हैं उसमें क्या परफॉर्मेंस रहती है, जो इसकी स्पेकशीट बयान करती है, क्या वो बात बिल्कुल सच निकलती है, वो तो हम आपको अपने रिव्यू में बताएंगे। लेकिन एज ऑफ नाउ हमारा फर्स्ट इंप्रेशन ये है कि ये डिवाइस में सब कुछ है जो एक फ्लैगशिप स्मार्टफोन में होना चाहिए था। आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए, और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। सो टिल द नेक्स्ट टाइम वी मीट अगेन, बाय बाय।